अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय वीडियो। तो दोस्तों आज हमने बनाया मक्के की रोटी। तो इसे बनाने के लिए 2 कटोरी मक्के का आटा में हल्का गुनगुना पानी डाल के इसको रख देंगे। थोड़ी देर बाद इसको हम हाथ से अच्छे से गूंद के एक प्यारा सा डो बना लेंगे। उसके बाद बेलन से कुछ इस तरह से बेल के कोई भी आप गोल आकार का ढक्कन ले सकते हैं और उसको कट करके और थोड़ा सा उसके ऊपर बेलन से बेल के तवे पे रख के अलट पलट करके हम बहुत अच्छी तरीके से इसको सेक लेंगे ताकि कच्चा ना रहे। और इसके बाद इसको गार्निश करेंगे सरसों का साग से और उसके ऊपर हल्का सा मक्खन डाल देंगे और लेंगे हम छाछ मिर्ची और उसको गार्निश करेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों, आप ज़रूर बनाइएगा और इस तरह की वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिएगा।